बेबी वो देखो मेरी एक्स बॉयफ्रेंड आ रहे हैं, चलो हम उसके मजे लेते हैं। आज भी तू इसी खटारे में घूम रहा है? देख मेरी बॉयफ्रेंड के पास तो KTM है, तू ना बस यही खटारा चला। मैं तो इसे ऐसे ही लेके घूम रहा था। मेरे पास KTM से महंगा बाइक है, कार है, बंगला है और भी बहुत कुछ है। इससे ब्रेकअप कर लेती हूँ, वो बहुत पैसा वाला हो गया है, उससे मैं BF बना लेती हूँ। मैंने तुम्हारे बुरे वक्त में साथ छोड़ी थी ना, चलो हम फिर से गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड हो जाते हैं। लेकिन तुम्हारा जो बॉयफ्रेंड है उसका क्या? उसका बात छोड़ो। ठीक है तो एक काम करो, तुम ना ये KTM मुझे 2 मिनट के लिए दिलवा दो, मैं घर में जाके पैसा लेके आता हूँ, फिर हम लोग घूमने जाते हैं। ओए सुन, 2 मिनट के लिए अपने बाइक दे दे, उसके बाद तू अपने रास्ते मैं अपने रास्ते। ये ले भाई चाबी।